तो भाई लोग, ये टाटा नेक्सॉन और इसमें प्रॉब्लम पिकअप का इशू और काफ़ी ज़्यादा लो पिकअप और बहुत ज़्यादा दब रही थी गाड़ी। तो हमने इसकी क्लच प्लेट प्रेशर प्लेट चेंज करी है, बिल्कुल जल गई है क्लच प्लेट प्रेशर प्लेट। टाटा नेक्सॉन क्लच प्लेट जल गई है पूरी तरीके से, तो हमने चेंज कर दी है क्लच प्लेट प्रेशर प्लेट। तो गाड़ी भी चला के देख ली है, पिकअप माशाल्लाह बहुत अच्छा पिकअप है। ठीक है भाई लोग।